तो दोस्तों फाइनली यहाँ पे एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट आप लोग को कैसे डाउनलोड करना है। सबसे पहले अपने मोबाइल फोन में कोई भी ब्राउजर ओपन कीजिए। सिंपली उसी ब्राउजर में दोस्तों आप लोग को टाइप करना होगा यहाँ पर आर के रिजल्ट। सो आर के रिजल्ट आप लोग को दोस्तों यहाँ पे टाइप करने के बाद सिंपली आप लोग को दोस्तों यहाँ पे सर्च करना है। फिर आप लोग को यहाँ पे देखने को मिलेगा RKResult.com का ऑफिशियल वेबसाइट। दोस्तों आप लोग को इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको सीधे यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन दोस्तों करना होगा। यहाँ पर दोस्तों मिलेगा एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट लाइव डाउनलोड। तो फटाफट दोस्तों यहाँ पर आइए दोस्तों आप लोग अपना रिजल्ट को तो यहाँ से आप लोग यहाँ पे डाउनलोड कीजिए। इस पर क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ यहाँ पर ऐसा इंटरफेस दोस्तों आप लोग यहाँ पे देखने को दोस्तों मिलेगा। तो आप लोग दोस्तों यहाँ पर दोस्तों आकर दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। आप लोग को सीधे इस प्रकार से नीचे स्क्रॉल डाउन करना होगा। आप लोग दोस्तों यहाँ पे A to Z इन्फॉर्मेशन दोस्तों आप लोग यहाँ पे दोस्तों देखने को आप लोग को मिल रहेगा। इस प्रकार सीधे नीचे स्क्रॉल डाउन दोस्तों आप लोग कीजिए। यहाँ पे सभी जानकारी दोस्तों आप लोग को देखने को मिलेगा। कैसे कैसे दोस्तों डाउनलोड करना होगा दोस्तों वो दोस्तों आप लोग यहाँ पे दोस्तों देख लीजिए इस प्रकार से स्टेप बाय स्टेप। उसके बाद आपको फिर यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिए। हम देखने मिलेगा आप लोग को देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट लिंक दोस्तों देखने मिलेगा। यहाँ पे मिलेगा डाउनलोड लिंक एक्टिव सर्वर 1 सर्वर 2 किसी एक सर्वर पर दोस्तों आप लोग क्लिक करके दोस्तों फटाफट आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं गाइस। और यहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप को भी दोस्तों आप लोग यहाँ पे ज्वाइन कर लेना और ऑफिशियल दोस्तों वेबसाइट आप लोग को विजिट करना। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिए।